हेलो दोस्तों, इस वीडियो में हम शरबत जुफ़ा सादा के बारे में बात करेंगे। आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल काम की नॉलेज। अगर आप चैनल पर न्यू हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में लगे नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लीजिए। सिपजर शरबत जुफ़ा सादा एक हर्बल दवा है जिसका उपयोग ब्रोंकियल अस्थमा और कफ वाली खांसी से आराम दिलाने में किया जाता है। सिपजर शरबत जुफ़ा सादा छाती से बलगम को बाहर निकालता है, सीने में जमे हुए बलगम को पतला करके बाहर निकाल देता है और बलगम से आराम दिलाता है। सिपजर शरबत जुफ़ा सादा ऑक्सीडेटिव स्ट्रेस को कम करने वाली दवा है। सिपजर शरबत जुफ़ा सादा अस्थमा का सफल उपचार करने के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। सिपजर शरबत जुफ़ा सादा अस्थमा के रोगियों के लिए बहुत लाभदायक होता है। इसका इस्तेमाल करने से श्वास नली में जमा बलगम ढीला होकर बाहर निकल जाता है। सिपजर शरबत जुफ़ा सादा इन्फेक्शन से भी राहत देता है, फंगल को ठीक करता है और फंगल इन्फेक्शन को बढ़ने से भी रोकता है। सिपजर शरबत जुफ़ा सादा का कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है। यह जीएमपी और अन्य प्रमुख संस्थानों द्वारा प्रमाणित है। अब बात करते हैं इसकी डोज किस तरीके से लेना चाहिए। आप सुबह शाम हल्के गर्म पानी के साथ 25 ml यूज कर सकते हैं या फिर आपके डॉक्टर या हकीम ने जिस तरीके से आपको बताया है उस तरीके से आप इसकी डोज ले सकते हैं। अब बात करते हैं इसे ख़रीदना कहाँ से है। इसे ख़रीदने के लिए स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर कॉल कर सकते हैं। ऑनलाइन ख़रीदने के लिए स्क्रीन पर दिए गए किसी भी पोर्टल पर जाकर ऑनलाइन ऑर्डर बुक कर सकते हैं। स्क्रीन पर दिए गए सभी पोर्टल पर सिपजर कंपनी के प्रोडक्ट अवेलेबल हैं। यहाँ से आप कोई भी प्रोडक्ट मंगा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर लीजिए और किसी मेडिसिन से रिलेटिव आपका कोई सवाल है तब आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं।